स्टार्ट। हम वहाँ खड़े होते हैं। कहाँ भाई? जहाँ बैठने की जगह नहीं होती। गुड इवनिंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए ब्लॉग में। तो आज पूरा दिन हम काम करते रहे और अब जाके फुर्सत हुए हैं। लगभग 6 बज गया है, 6 से ऊपर ही टाइम हो गया है। तो अब चलते हैं, थोड़ा ब्लॉग बनाते हैं और आपको दिखाते हैं जो भी होगा। काफ़ी ज़्यादा चलते चलते थक भी गए हैं और काम करते करते थक गए हैं। तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ ये तो होता रहता है। तो चलो चले। तो दोस्तों अभी मैं नहा धोकर आ चुका हूँ। अब रेडी होते हैं और चलते हैं काम से। और आज आपको दिखाने वाले हैं कि मैं क्या क्या काम करता हूँ पूरे दिन में। तो दोस्तों मैं बताता हूँ आप लोगों की मैं क्या क्या काम करता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, मैं इस टाइम अभी एक स्कूल में कंप्यूटर ऑपरेटर और कंप्यूटर टीचर के रूप में ज्वाइन हूँ। ठीक है, एक ही स्कूल में कंप्यूटर ऑपरेटर भी हूँ और उसी में कंप्यूटर टीचर भी हूँ। और दूसरा मेरा काम ये रहता है कि मैं चलाता हूँ एक इंटरनेट कैफ़े। तो इंटरनेट कैफ़े पे जो भी काम होते हैं छोटे मोटे मैं वो करता हूँ। छोटे बड़े सारे काम होते हैं वो मैं सारे करता हूँ। हम लोग तो कैसे गया हमने क्या ग्राम चमड़ी है दादा। चलो उठाओ, कहाँ है? बैठ जा, उठाओ उठाओ ये ले जाओ। और मैं तीसरा काम ये करता हूँ, जैसा कि आपने देखा मैं पोस्टर लगवाए थे मैंने तो स्कूल वाले। तो मैं ये छोटे मोटे काम भी एक्स्ट्रा कर लेता हूँ खर्चे निकालने के लिए, क्योंकि मैं खाली नहीं बैठता। ज़्यादातर मैं कोशिश करता हूँ कि मुझे काम मिलता रहे और मैं करता रहूँ। और ये नहीं कि मैं हार्ड वर्क करता हूँ, मैं ज़्यादातर स्मार्ट वर्क को प्रेफर करता हूँ कि मुझे स्मार्ट वर्क सारे काम मिलते रहें, तो मैं उसी पे काम करता हूँ। A few moments later. तो दोस्तों अभी यहाँ पर हम करने जा रहे हैं वीडियो शूट। चलो शुरू करते हैं। स्टार्ट। भाई तुमको पता है दुनिया में एक ऐसा भी बत्ती है ना जो जलता है मगर रोशनी कम देता है। नहीं काम पहली बार में ही हंसी आ गई भाई साहब। ये दे अरे यार हंस ले पहले, नाटक कर रहे। चुप रहो। स्टार्ट। भाई तुमको पता है दुनिया में एक ऐसा भी बत्ती है ना जो जलता है मगर रोशनी कम देता है। कौन सा बत्ती है यार ये? अगरबत्ती। अरे यार ले बेटा, एकदम एक्टिंग है उपाय रही है तुम लोगों से। स्टार्ट। भाई तुमको पता है दुनिया में एक ऐसा भी बत्ती है ना जो जलता है मगर रोशनी कम देता है। कौन सा बत्ती भाई? अगरबत्ती। भाई तुमको पता तो दोस्तों शूट कंप्लीट हो गया। इस बार अमन ने किया है। स्टार्ट। हम वहाँ खड़े होते हैं। कहाँ भाई? जहाँ बैठने की जगह नहीं होती।